गाइस ये देखिए बाथरूम फिटिंग हो रहा है, प्लम्बिंग का काम। और कैंसिल फिटिंग, ये देखिए डाइवर्टर है, स्पाउट का पॉइंट है और यहाँ पर सीलिंग शावर है। तो देखिए गाइस ये वीडियो बनाने का मतलब क्या है कि ये देखिए एक छोटा ये भी क्रिएटर है और मोनेटाइज हो चुका है चैनल। फिर भी देखिए मेहनत करने वाला व्यक्ति है और मेहनत पर हमें भरोसा भी करना चाहिए। सब कुछ छोड़कर फेसबुक पे ही नहीं काम करना चाहिए, अपना स्वयं भी मेहनत करना चाहिए, क्योंकि मेहनत ही फल लाता है। तो प्लीज़ सपोर्ट कीजिए और फॉलो कीजिए।